कबूतर है और रात का बजा है 10 और मैं इसे तब से देख रहा हूँ। मैं ये उड़ रहा है तो इसको शायद नींद आ रही है, क्या हो रहा है? ये ठंडा हो रहा है वैसे कि उड़ भी नहीं रहा है, तो इसकी कुछ हेल्प करना चाहता हूँ लेकिन ये तब तक भाग जाएगा, मुझे ऐसा लगता है। ये देखो, मुंडी लटका के ये पूरा सो रहा है। क्यूट सा है। तो कुछ चिड़िया होती है वो ऐसे कहीं पे भी सो जाती है, देखिए आप। ये ग्रिल पे बैठा हुआ है, मुझे लगता है वो क्या है। क्यूट सा है। ले मैं उसके लिए एक रोटी लेके आया हूँ, देखता हूँ कि रोटी खाएगा क्या। कोशिश करता हूँ, डर भी लग रहा है थोड़ा। ले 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 खा। बीमार भी नहीं लग रहा है, इसको पकड़ने भी मेरे को डर लगता है। मैंने आज तक नहीं पकड़ा कोई पक्षी को, हाथ भी नहीं लगाया है। ले ले उड़ गया, मैं तो डर ही गया था, भाग गया।